एक लड़की थी जिसका नाम पूजा था। वो अपनी माँ के साथ एक छोटे से घर में रहती थी। सब कुछ ठीक चल रहा था, लेकिन एक रात कुछ अजीब हुआ। रात के करीब 3 बजे पूजा को अचानक पायल की आवाज़ सुनाई। छन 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 छन। वो डर गई। घर में कोई नहीं था। फिर ये आवाज़ कहाँ से आई थी? उसने धीरे धीरे कमरे का दरवाज़ा खोला और जैसे ही बाहर आई, आवाज़ और तेज़ हो गई। छन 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 छन। पूजा का दिल जोर जोर से धड़कने लगा और बोली, हे माता रानी, मेरी रक्षा करो। अचानक आवाज़ बंद हो गई। जब उसने आंखें खोली तो उसके सामने एक लाल चुनरी पड़ी थी और पूरे घर में खुशबू फैल गई। अगले दिन घर में अचानक पैसे आए और सारी परेशानियां खत्म हो गई। तब पूजा समझ गई, ये कोई डरावनी चीज़ नहीं थी, बल्कि ये तो माता रानी का संकेत था। अगर आप भी माता रानी को मानते हो तो इस वीडियो को 5 लोगों तक शेयर कर दीजिए, ताकि आपकी हर मनोकामना पूरी हो जाए। माता आपकी हर मनोकामना पूरी करे। अगर आप भी माता रानी की विश्वास रखते हो तो कमेंट में लिखो जय माता दी। दोस्तों, ऐसी ही हमारी कहानियाँ सुनने के लिए हमारे चैनल को लाइक से सब्सक्राइब कर दीजिए। माता रानी हर भक्त की मदद करती है। आप भी माता रानी के सच्चे भक्त हैं तो माता रानी आपकी ज़रूर सुनेगी, आपकी हर मनोकामना पूरी करेगी। ये माता रानी का संकेत है आपके लिए। ये वीडियो आपके पास ऐसे ही नहीं आया है। ये वीडियो आपके लिए इसलिए आया है कि ये माता रानी का संकेत है। माता रानी भी आप तक पहुंच चुकी है। आप समझ जाइए, विश्वास रखिए, माता रानी सब ठीक करेगी। मिलते हैं माता रानी के साथ दूसरी वीडियो में।